पेट्रोल भरवाने आ चुके हैं और पेट्रोल भरवा के ही आपको हम दिखाते हैं कहाँ जा रहे हैं। तो गाइस थोड़ा आगे चलते हैं, देखते हैं फिर क्या होता है। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम आपको दिखाने वाले एक इंटरेस्टिंग ब्लॉग। और आज हम आ चुके हैं राजेंद्र नगर में, और राजेंद्र नगर में आपको दिखाते हैं हम किस लोकेशन पे हैं अभी। चलिए देखो, मैं यार सही नहीं लग रहा हूँ यार, बाइक चला के आ रहा हूँ यार, बाल सब उड़ गए यार। पीछे आपको दिख रहे हैं जी भैया, पीछे आपको दिख रहे हैं पीछे इधर। आज हम इसी लोकेशन पे। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं आयुषी भी है। आयुष भी दिखाऊंगा तो भैया, मेरे शॉर्ट बना रहा हूँ मैं, ठीक है, शॉर्ट्स बना रहा हूँ देखने को मिल जाएगा। हाँ, ये शॉर्ट्स बना रहे हैं, यहाँ हम लॉन्ग बना रहे हैं। बनाते बनाते आपको दिखाते हैं आज हम की करने आए और कहाँ आए हैं। बच्चे टाइप का है, स्टैंड भी चाहे तो पीछे कर लो। भैया रवि थापा को जानते तो आ जाना इधर कभी। नाइट में आना, लेकिन रवि थापा नाइट में ही खुलते हैं। अरे जे जाला जो सामने है, ये दुकान में नहीं खड़ा है, यही सामने ये चलती फिरती दुकान इनकी। हाँ, तो शाम को उठता है। अरे चल देखते इसे भी ट्राई करेंगे यार। गाइस फिनिश हो चुका है इनका। चलो गाइस, आज हम लोगों का फिनिश हो चुका है। हम आपको मिलते रहेंगे ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। तो बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के ऊपर।